हेलो, आज हम लाए हैं एक अहम जानकारी। एक्टिवा 3G 4G और 5G जो अगला सस्पेंशन होता है उसमें साकर बुश कट जाते हैं और ग्रीन बुश जो कि बोलते हैं ग्रीन बुश होते हैं और पीतल बुश होते हैं। इनको लगाने का ये जो तरीका है ये हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। ये इसी तरीके से लगाए जाते हैं और इससे जो है सस्पेंशन ठीक हो जाता है एक्टिवा के अगले साकर का और बबलिंग करने के तरीके का। एक्टिवा 3G 4G और 5G के सारे मॉडलों में अगले सस्पेंशन में ये एक गाड़ी में शिकायत आई है। 6G में इसमें सुधार किया गया है, एक्टिवा 6G में। बाकी सारी गाड़ियों में ये बुश बदले ही जाते हैं। अगर बुश नहीं बदले जाते हैं तो अगली गाड़ी पहिए में सस्पेंशन में आवाज़ें आती है और गाड़ी जो है ठीक नहीं चलती है, गड्ढे में जाके आवाज़ भी करती है। और ये बुश जब बदल जाते हैं तो सही हो जाती है गाड़ी।